अस्सलाम वालेकुम। ये है HP का कीबोर्ड। जितने भी गेमर्स उनको पता होगा जब उनका इक्विपमेंट गंदा हो जाए तो वो कितने परेशान होते हैं। तो आज हम इसको साफ करने का तरीका आपको बताएंगे। ट्यूटोरियल पूरा देखिएगा ताकि आपको पता चले कि किस तरह एक HP के कीबोर्ड को साफ किया जाता है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट करना मत भूलिएगा। और क्या होता है, मज़े ही होता है। ठीक है, आइए हम आपको इसको धोना सिखाते हैं। सबसे पहले जो इसकी USB केबल है उसको बहुत दूर रखें क्योंकि इसमें शॉर्ट सर्किट होने का डर होता है। उसके बाद बिल्कुल नल के नीचे एक नल होना तो बहुत ज़रूरी है। नल नहीं होगा तो ये साफ़ नहीं होगा। ठीक है, नल ऑन करते ही आप इसके ऊपर पानी रखें। ठीक है, थोड़ा करीब लेकर आइए कैमरा जी। कैमरा वाटरप्रूफ है, कुछ नहीं होगा। ठीक है जी, ये देखिए पीछे से भी डालिए। ठीक है, इस तरह जब आप अपने कीबोर्ड को अच्छी तरह से धो लेंगे, ठीक है, उसके बाद आप चेक करें कि आपके बटन दब रहे नहीं दब रहे। बटन बिल्कुल सही काम कर रहे हैं। ये देखें स्पेस बार, ये देखें एंटर। ठीक है, वायर को आपने बिल्कुल गीला नहीं करना है, अदरवाइज आपको शॉर्ट सर्किट लग सकती है। ये देखें आप पानी टपक रहे हैं। ठीक है जी, अब हम इसको धूप पे लटकाएंगे। ठीक है, धूप में लटकाने के लिए आपके पास एक अदद तार होना जरूरी है। जिस तरह कपड़ों को लटकाने के लिए तार होता है, इसी तरह कीबोर्ड को लटकाने के लिए हमने इसके ब्लैक मैचिंग के अंदर एक तार रखी हुई है। सबसे पहले आप इसको दुपट्टे की तरह डालें। ठीक है, अब आप इसको लपेट दें। ये टोटका आपको कोई नहीं बताएगा। बड़े बड़े गेमर्स होते हैं, बड़े बड़े क्लीनर्स होते हैं, ट्यूटोरियल्स बनाते हैं, लेकिन कोई भी आपको कीबोर्ड साफ करना नहीं सिखाएगा। Oh my God! Wow! आज ये वाहिद हमारा चैनल है जो आपको बता रहा है कीबोर्ड कैसे साफ करते हैं। ये लीजिए, ये कीबोर्ड हमारा धुल चुका है, बिल्कुल साफ हो चुका है। ठीक है, ये इसकी केबल है और आप ये देख सकते हैं कि बिल्कुल ये अब साफ हो चुका है। ठीक है, मैं इस एंगल में आ जाता हूँ। ठीक है, तो ये आज हमने आपको बताया है कि किस तरह से आप अपने कीबोर्ड को साफ़ कर सकते हैं अगर वो बहुत ज़्यादा गंदा हो जाए। अब अगर ये चल गया अल्लाह वास्ते तो हम इसको चलाएंगे, अदरवाइज़ फिर इसके अलावा हमें दूसरा कीबोर्ड ख़रीदना पड़ेगा। इसलिए जिनको हमारा ट्यूटोरियल पसंद आया है वो प्लीज़ हमें फॉलो करें, इस वीडियो को शेयर करें और सबको बताइए कि कीबोर्ड किस तरह से साफ़ होते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।